Okay, so good evening everyone, and welcome to today's session. In last session, we have seen about the basics about Python, so where we talked about the data types of variables and things like that. All right. Now today, what we're going to do is we're going to talk more about the input and output things, and mostly we are going to discuss first about the print statement and the variations that we can have in the print statement. And then also we'll start off with the decision making statements. All right, so we'll come to that later on. But yeah, to start off with, we'll start off with the output. So let me just open my IDE. Right, so this is what I have here. And what I'll do is I'll open the file as well, which is our hello.py file. So which is a file that we used last time. Actually, isko swap kar deta hu main. I'll put this on the left side. That is better for viewing experience. And then the output is something we'll see on the right hand side. All right, now to start off with this, first thing, last time we saw that if you want to give a comment in Python, we can give it with the help of a hash. All right, so this is a single line comment. Okay, so this is a single line comment. However, if you want to give a multi-line comment matlab ek se zyada lines hai aur wo sab lines jo hai wo aapko comment karni hai, then you can use a single quote by typing it three times, 1, 2, 3. All right, aur jahan pe khatam hota hai wahan pe jaake fir se 1, 2, 3, that's it. All right, so this how it works, I'll show you. This is a multi-line comment. आ रहा है समझ में? Okay, so we can always put this. अब ये इसका मैचिंग है ही नहीं, इसको ये स्टार्ट हो गया, ये एंड हो गया, इसलिए ये कॉमेंट हो गया. लेकिन ये जो है इसका स्टार्टिंग नहीं है, तो मुझे इसको यहाँ पे फिर से देना पड़ेगा, तो ये पूरा का पूरा कोड कमेंट हो जाएगा. सो जस्ट रिमेंबर दैट दिस इज हाउ वी कैन गिव द कमेंट्स इन पाइथन. अभी मैं क्या कर रहा हूँ ना, इस कोड को नीचे मूव कर रहा हूँ बिकॉज आई वांट टू टाइप इन सम कोड हियर. ऑलराइट, फाइन. नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज let's start off with the simple thing. I'm going to have some variables, so I'm going to say x equal to 10. All right, and then I'm going to say n is equal to, or single quote use karte hain, prefer karte hain, anything is fine. Amit, and marks happens to be, let's say whatever, 82.5. okay, so these are the three variables that I have. Now what I want to do essentially is I want to print these three variables on the console. All right, ab input to aapko pata hai ki how we get a input, right? So we know we can do a typecasting and get the input from the user and things like that. All right, so that's fine. But what we want to do now is we want to print something on the console. All right, to last time agar aapko yaad hoga to, in fact yahan pe hoga kahin pe bhi, see this. Last time when we did this, we said print R, print N, print M. So we printed everything on a separate line, or if you want it on one line, we can just say end is equal to and provide a character, and it will use that character and print everything on one line, and in between those things it will put the character that you have specified here. All right. Lekin agar hum log kuch nahi bolte, jaise ki yahan pe main agar likh deta hu print, sorry, X, then main bol deta hu print N, and then मैं बोल देता हूँ print m, तो problem है. problem क्या है? the problem is everything is getting printed on separate lines. I don't want that. okay, so obviously one solution to that is कि तीनों print statements में
एंड में ऐसे इसको कुछ बोल दो, तो क्या बोल सकते हैं? तो आप यहाँ पे बोल दो कि एंड इज इक्वल टू, यहाँ पे बोल दो स्पेस, एंड देन यहाँ पे भी बोल दो एंड इज इक्वल टू स्पेस। ओके, लास्ट के लिए बोलने की जरूरत नहीं क्योंकि उसके बाद स्पेस नहीं होगा तो भी चलेगा हमको। एंड इफ यू रन दिस, दिस इज हाउ वी गेट द आउटपुट 10 अमित एंड 82.5। ऑलराइट, बट देन आई डोंट वांट टू राइट इट इन थ्री प्रिंट स्टेटमेंट्स, आई वांट टू डू इट इन वन प्रिंट स्टेटमेंट। ऑलराइट, एंड इन ऑर्डर टू डू दैट देर आर वेरियस वेज दैट वी कैन ट्राई इट आउट। ओके, सो इट्स नॉट जस्ट वन वे, देर आर वेरियस वेज बाय विच वी कैन ट्राई इट आउट। Now, if I say print and यहाँ पे मैं बोल देता हूँ x, okay, now if we talk about other languages जैसे Java, they support plus to print something. So if I say x plus n plus m, okay, and if I try to run this, that it is giving me an error saying that boss, you are trying to add an integer and a string. You cannot add an integer and a string. All right, it is straight away giving me an error that you cannot add an integer and a string. All right. तो क्या कर सकते हैं? तो फिर क्या add कर सकते हैं? पहली बात तो इसको तो as of now I'll comment. तो can I add a string and a string? Can I say hello plus n? If I do that, what will happen? Well, then it will give me a message, hello Amit. Achha, matlab string and string can be added. So we can add strings. Okay, remember we can add strings ka matlab ye hota hai ki agar aap do strings add karte ho to uska matlab ye nahi hai ki wo ek ek character leke unki value leke add karta hai, nahi. एड स्ट्रिंग का मतलब होता है वो सिर्फ स्ट्रिंग को अटैच कर देता है दोनों स्ट्रिंग्स को। तो यहाँ पे हेलो है, उसके बाद यहीं पे अंदर मैंने एक स्पेस दिया है, सो दिस कंप्लीट थिंग इज देयर, और उसके बाद वी हैव दिस। ओके, सो इट शुड बी वेरी क्लियर टू यू दैट व्हेन वी से दैट वी आर एडिंग स्ट्रिंग्स, ओके, व्हेन वी से वी आर एडिंग स्ट्रिंग्स, इट मीन्स दैट इट इज गोइंग टू अपेंड देम। अपेंड करना मतलब अटैच करना, one after the other. All right, this is how it is going to do that. Fine. Okay, तो add strings कर सकते हैं, कोई problem नहीं। दूसरा ये करके देखते हैं, तो क्या फिर वो x और m को add कर सकता है? So can we add, rather can we नहीं लिखता हूं मैं, हम output देख लेते हैं इसको, पहले run करते हैं। तो hello अमित आ गया और ये भी आ गया, लेकिन देखो कैसे आया 92.5, क्यों? Because integer and float value got added. So yes, we can see here, we can add integer plus float. तो obviously अगर आप integer plus float add कर सकते हो तो मुझे ये बोलने की जरूरत नहीं कि आप float plus integer भी add कर सकते हो, correct? A plus B is same as B plus A. All right. तो इसमें ये चीज हमको clear हो गई कि strings को add कर सकते हैं या number type को add कर सकते हैं, लेकिन ये दोनों को साथ में add नहीं कर सकते हैं. Okay, so here if I try to do this, if I try to do this now, इसको तो मैं अभी के लिए comment ही रख देता हूँ. I don't need this now. So here I can say we cannot add integer plus string. Okay, so पहली बात तो m को तो भूल जाओ, मैं यही दिखाता हूँ आपको. ये क्या है? X plus n है ना, integer और string है. इसको हम रन करते हैं तो यू विल ऑब्जर्व इट विल से यू कैन नॉट ऐड इंटीजर एंड स्ट्रिंग. ऑलराइट, सो इफ यू कैन नॉट ऐड इट, इफ यू कैन नॉट ऐड इट, सो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन से टाइप कास्ट इट. ओके, टाइप कास्ट मतलब आप क्या करो, देखो स्ट्रिंग्स तो ऐड हो सकती है ना, अटैच ही होंगी, करेक्ट? तो यहां पे जब आप एक्स यूज कर रहे हो और एन यूज कर रहे हो तो आपको टाइप कास्टिंग करना है. ओके, अब टाइप कास्टिंग मतलब क्या? x इज ऑफ टाइप इंटीजर, n इज ऑफ टाइप स्ट्रिंग. ठीक है, x इज ऑफ टाइप इंटीजर एंड n इज ऑफ टाइप स्ट्रिंग. अब हम लोगों के पास दो ऑप्शन है, या तो हम ये इंटीजर को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके स्ट्रिंग प्लस स्ट्रिंग कर सकते हैं, दैट्स ऑप्शन वन, या फिर
हम लोग इस स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट करके इंटीजर प्लस इंटीजर कर सकते हैं. आर यू गेटिंग दिस व्हाट आई एम ट्राइंग टू से हियर? ओके, लेट मी जस्ट पुट इट इनटू एमएस पेंट एंड देन क्विकली एक्सप्लेन दिस बिकॉज दिस इज प्रीटी इंपॉर्टेंट. इफ आई से प्रिंट एक्स प्लस एन, ओके, अब ये तो वर्क नहीं होगा बिकॉज इट इज प्रीटी क्लियर दीज आर डिफरेंट टाइप्स. तो मेरे पास एक ऑप्शन है कि मैं क्या करता हूँ, मैं इसको बोलता हूँ कि तू ना स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर और फिर एन को एड कर. That's option one. My other option is I can say print x को वैसे ही रहने दे, ये n है ना, इसको तो integer में convert कर. So these are the two options that we have here. Okay. Now x की value क्या है? 10. n की value क्या मैंने दी है? Amit. Okay. Now what will happen in this case? पहले तो ये solve करके देखते हैं कि अगर हम ऐसे करेंगे तो क्या होगा. If we try to do this, string, ये जो 10 है, इसको string में convert करने के बाद, don't you think it is going to be looking something like this? Number का string हो गया. उसके बाद plus क्या हो रहा है? Plus string हो रहा है. Okay, so can you add two strings? Yes, you can. So problem solved. This will work. So this is kind of a green thing. ग्रीन बॉक्स में इनको डाल देते कि चलो ये वर्क हो गया. ओके, अब इसको देखते हैं हाउ दिस विल इवैल्यूएट. सो इफ आई ट्राई टू डू दिस, अब इसका कन्वर्जन कैसे होगा आप ही बताओ. आई से प्रिंट एक्स, एक्स का वैल्यू क्या है? 10 है. ओके, और हम लोग क्या बोल रहे हैं इसको कि ये जो एन है ना, इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर. नाउ वी हैव अ प्रॉब्लम एंड द प्रॉब्लम इज वी कैन नॉट कन्वर्ट अमित इंटू एन इंटीजर. वी कैन कन्वर्ट 10 इंटू स्ट्रिंग, क्योंकि कोई भी नंबर को तो मैं सिंगल कोट में एज्यूम करके उसको स्ट्रिंग एज्यूम कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेकिन मेरे पास अगर कोई नाम है, स्ट्रिंग है, उसको आई कैन नॉट कन्वर्ट इनटू इंटीजर. ओके, ऑलवेज रिमेंबर दिस, अ इंटीजर कैन ऑलवेज बी कन्वर्टेड इनटू अ स्ट्रिंग, बट अ स्ट्रिंग कैन नॉट नेसेसरली बी कन्वर्टेड इनटू एन इंटीजर. ओके, अब यहां पे मेरे पास स्ट्रिंग अगर ऐसी रहती ना सिंगल कोट में 10, तो मैं उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर सकता हूं. लेकिन मेरे पास स्ट्रिंग क्या है? अमित है. अब अमित को इट विल नॉट बी एबल टू कन्वर्ट इट. वो तो ऐसे हो गया ना कि कन्वर्ट अमित इनटू इंटीजर. तो ऑब्वियसली वी नो दैट दिस इज नॉट गोइंग टू वर्क. इट विल नॉट बी एबल टू डू इट. आर यू गेटिंग दिस? तो मैं दोनों आपको दिखाता हूं. पहले तो आई विल कन्वर्ट दिस इनटू अ स्ट्रिंग एंड विल रन इट. तो देखो 10 और अमित आ गया. हाँ ठीक है, स्पेस नहीं आई, ये अलग बात है, तो विल नॉट वरी अबाउट दैट राइट नाउ. लेकिन आ गया ना आउटपुट. ठीक है, अब इसको मैं एक्स रहने देता हूँ और मैं इसको क्या बोलता हूँ कि यार तू इसको इंटीजर कन्वर्ट कर. ओके, एंड इफ आई रन दिस, नाउ इट इज गिविंग मी दैट देयर इज अ प्रॉब्लम. यू कैन नॉट एड दीज टू थिंग्स, इनवैलिड लिटरल फॉर इंट. ओके, सो देयर इज एन एरर हियर. ओके, सो ऑब्वियसली व्हाट इट मींस इज You should always convert this into a string. Okay? ध्यान में रखो, simple fundamental. Whatever you print, will always be printed as a text. So जो भी processing करना है ना आपको, वो आप process करके उसको text में ही convert करो. All right? Now, हाँ, इसको एक बार run करते हैं. And then you will see output is 10 Amit. तो इसके अंदर मुझे स्पेस चाहिए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं. एक काम करते हैं, यहाँ पे हम लोग एक स्पेस ऐड करके ऐसे लिख देते हैं, स्ट्रिंग प्लस स्पेस प्लस एन, क्योंकि ये सभी स्ट्रिंग्स तो है ना. सी, दिस इज अ नंबर कन्वर्टेड टू अ स्ट्रिंग, दिस इज अ कॉन्स्टेंट स्ट्रिंग, फिक्स्ड स्ट्रिंग, एंड दिस एन इज अ स्ट्रिंग दैट यू हैव डिक्लेयर्ड हियर. अगर मैं इसको रन करता हूँ तो वो मुझे प्रॉपरली आउटपुट दे देगा 10 स्पेस अमित. हाँ, लेकिन मुझे क्या चाहिए? मुझे तो एक्चुअल में चाहिए कि वो मार्क्स भी प्रिंट करे. इफ यू वांट टू डू दैट, ऑब्वियसली यू नो क्या करना है, मार्क्स को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हैं. क्योंकि 82.5 को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करोगे तो वो कैसे दिखेगा? ऐसे दिखेगा ना, तो दैट इज इजीली पॉसिबल, राइट? अब यहां पे भी मुझे स्पेस चाहिए, तो एक काम कर देते, पहले ही ऐसे लिख देते हैं. And now if you run this out, see what is the output you'll get. You'll get a proper output as number, name and marks.
ऑलराइट, तो एक स्ट्रिंग में हमको ये पूरा आउटपुट मिल गया. सो दिस आई कैन से इज फर्स्ट वे टू प्रिंट. ऑलराइट, नाउ आई विल शो यू सेकंड वे टू प्रिंट, जो इससे थोड़ा आसान है, विच इज मोर लाइक एक्स कॉमा एन कॉमा एम. सिंपल. ओके, प्लीज गो ऑन म्यूट. प्रिंट एक्स कॉमा एन कॉमा एम, कॉमा कॉमा देके मैं सीधा प्रिंट कर रहा हूं इनको. अब मैं इसको रन करता हूं एंड यू विल सी इट इज गिविंग अस अ प्रॉपर आउटपुट सेइंग 10 अमित एंड 82.5. इनफैक्ट जैसे हमने यहाँ पे एक्सपेक्ट किया था वैसे ही एग्जैक्टली आउटपुट ये यहाँ पे प्रॉपरली दिखा रहा है हमको. तो डोंट यू थिंक इससे बेहतर है कि ये यूज करें? ऑफ कोर्स दिस इज बेटर. ओके, हाउएवर हाउएवर नाउ माय रिक्वायरमेंट हैज चेंज्ड. मुझे सिर्फ ऐसे ही नहीं प्रिंट करना है, मुझे इसके पहले ये भी बताना है कि ये वैल्यू है क्या. ओके, सो व्हाट आई वांट टू डिस्प्ले टू द यूजर इज रोल नंबर इज 10, नेम इज अमित एंड मार्क्स आर 82.5. ऑलराइट, दिस इज व्हाट आई वांट टू डू. In this case, let me talk about the third way. I'll say third way to print, in which what I'm going to do is I'm going to say print. देखो अभी मैं कैसे लिख रहा हूं. पहले मैं लिखूंगा यहां पे roll plus, okay. फिर मैं ये इसको ऐसे यहां पे लिख दूंगा. So string of x, ये हो गया roll number plus. Plus क्या करना है मुझे? Plus उसके बाद मुझे यहां पे नेम देना है कि नेम नेम का वैल्यू क्या है n. उसके बाद क्या ऐड करना है? उसके बाद मुझे ऐड करना है मार्क्स, मार्क्स है m. हो गया. तो यहां पे ऑफ कोर्स मार्क्स ऐसे नहीं चलेंगे ना, इनको कास्ट करना पड़ेगा हमको. यू हैव टू टाइप कास्ट इट. इसको थोड़ा सा ये साइड लेके आई विल एक्सटेंड दिस. And now here, I'll just complete this out here. So this is the third way to print. Roll number is this, name is this, and marks are this. Now let us run and see what is the output. And you will see it is printing it properly. Roll number 10, name Amit, marks 82.5. Obviously, मुझे यहाँ पे space चाहिए थी. Rather, मैंने space इसलिए नहीं डाली है because मुझे ये new line पे लेके जाना है. तो obviously, what I can do here is, I can do a slash n. यहाँ पे भी और यहां पे भी. ऑलराइट, एंड नाउ इफ आई रन दिस यू विल ऑब्जर्व इट इज गोइंग टू प्रिंट एवरीथिंग ऑन अ न्यू लाइन बिकॉज़ स्लैश एन इज अ न्यू लाइन. तो अभी जैसे हमको चाहिए वैसे आउटपुट आ रहा है विद द हेल्प ऑफ अ न्यू लाइन. क्लियर? सो दिस इज अ थर्ड वे वेयर यू कैन यूज द प्लस एंड प्रिंट द आउटपुट. ओके, देन देयर इज वन मोर वे व्हिच इज फोर्थ वे टू प्रिंट. जो हमने कॉमा के थ्रू किया था वैसे ही हम करेंगे. So here what we are going to say now is roll number plus, sorry plus नहीं अभी comma करना ना. So comma x comma फिर उसके बाद जैसे ऊपर है वैसे slash and name फिर और एक comma उसके बाद value क्या है n की फिर एक comma देके single quotes में again slash n marks comma करके m. Syntax यही है. 1 and 3 are related and 2 and 4 are related. So if you observe here, roll number x, name n, marks m, ऐसे मैंने लिख दिया. If I print it, it is going to print it here as expected. Okay. Now you may ask कि sir, if you have got two options, okay, in this case, which is the one we should go for? ऑलराइट, अब ये जो ऑप्शंस थे ना ये पहले पाइथन में अवेलेबल थे, ये अभी भी वैलिड है. कैन यूज, इट्स ऑल कन्वीनियंस कि आपको कैसे अच्छा लगता है वैसे आप यूज करो. दिस यू कैन डू बिकॉज पाइथन सपोर्ट समथिंग कॉल्ड एज अ मल्टीपल आर्ग्यूमेंट फंक्शन. तो यहाँ पे आप कितने भी आर्ग्यूमेंट भेजो इट नोज बिकॉज इट विल जस्ट कंबाइन दिस थिंग्स एंड क्रिएट अ स्ट्रिंग एंड प्रिंट इट. वही चीज वो यहाँ पे भी कर रहा है. ओके, बट there is a more subtle way or there is a more sophisticated way of printing these things.
And once you start using that, then probably you are going to like that only. Okay? तो chances है कि आप दूसरा कुछ उसके बाद शायद use नहीं करोगे. तो आप बोलोगे कि सर फिर ये चीजें क्यों आपने बताई या सिखाई? Because it's not necessary कि सब लोग वही वाला use करेंगे. There is a good chance that people will be using this as well. आप कोई कोड देखोगे जिसमें ऐसा होगा ऑलरेडी लिखा हुआ, तो आपको वो समझ में आना चाहिए ना. We cannot just always learn the latest things. उसका पहले का जो वर्जन है वो भी कभी कभी सीखना पड़ता है हमको, because that could be present in the code somewhere. So this is a fifth way to print. Okay, अब इस पे मैं देखा, पहले तो दिखाता हूँ आपको कि मैं what I'm trying to do. Let's say I want to print the roll number. So I say roll. Okay, और roll number किस में stored है? X में stored है. तो मैं यहाँ पे बोल देता हूँ X. Alright. So I'm going to run this. लेकिन आउटपुट क्या है? रोल कोलन एक्स. सो दिस इज नॉट व्हाट आई एक्सपेक्टेड. सो दिस विल प्रिंट व्हाट इट इज प्रिंटिंग, रोल कोलन एक्स. ये ऐसा आउटपुट आएगा मुझे. सो दिस इज नॉट व्हाट आई वांट. ओके, सो इसको तो मैं कमेंट कर देता हूं. नाउ व्हाट यू कैन डू हियर इज एक्चुअली आप इसको बोल सकते हो रोल. ठीक है, एंड अब देखो यहां पे समझ लो, जब यहां पे हमने बोला था प्रिंट रोल एक्स, तो हमने क्या एक्सपेक्ट किया था कि ये एक्स की जगह इसकी वैल्यू ले दे 10, करेक्ट? बट वो वैसे नहीं कर पाया बिकॉज आपने जो भी लिखा था ये सिंगल स्ट्रिंग में लिखा है, तो उसको कैसे समझेगा कि आपको यहाँ पे एक्स है तो आपको बोलना था कि 10 की वैल्यू दे दो, क्योंकि ये तो स्ट्रिंग का पार्ट हुआ ना. तो देयर शुड बी सम वे फॉर अस टू आइडेंटिफाई इट. And that some way given by Python is with the help of a curly bracket. ऐसे. Okay. So when you provide a curly bracket, okay, when you provide a curly bracket, this will tell Python that it is a variable. जब हम लोग ऐसे करेंगे तो ये Python को वो बताता है, Python compiler को, कि बाबा ये variable है. राइट, तो चलो इसको रन करके देखते हैं. अभी पता चला क्या, अरे हमने रन किया लेकिन ये फिर भी ऐसे ही दिखा रहा है रोल कोलन. अभी तो ब्रैकेट में एक्स दिखा दिया, तो पाइथन को समझा नहीं क्या कि ये वेरिएबल है. एक्चुअल में देयर आर टू थिंग्स दैट यू नीड टू डू. वन थिंग इज आपको ब्रैकेट में बोलना पड़ता है कि ये वेरिएबल है. सो एनीथिंग दैट इज इन अ ब्रैकेट पाइथन विल सर्च कि उसके पास उसका वेरिएबल है क्या. ऑलराइट, दैट्स वन थिंग. Fine. Second thing is, ये formatted string है. Okay. तो actually मुझे यहाँ पे क्या बोलना था? Fifth way to print is using a formatted string. तो जब भी आप कोई ऐसी string लिखते हो, जिसके अंदर आप variables specify करने वाले हो. Okay. Let me repeat again. Whenever you write a string in which you are going to specify variables, then you will have to use a formatted string. And to do that, what you have to do is you have to go here before your string starts, and you have to type a character called as F. All right. So F stands for formatted string. F stands for formatted string. अब जैसे ही आप यहाँ पे F लिख देते हो, then Python knows कि अरे ये formatted string है, इसका मतलब ये developer ने इसके अंदर variables डाल दिए होंगे, so I will search कि bracket कहाँ कहाँ पे है, उसको मैं variable consider करता हूँ. And now if you run, finally we'll get the output roll number is 10. Okay, so finally we got this output that the roll number is 10. तो ये एक बार हो गया, तो जो हमने पहले प्रिंट किया था ये रोल नंबर नेम और मार्क्स, ये अगर प्रिंट करना है तो क्या करना पड़ेगा? कुछ नहीं, फॉर्मेटेड स्ट्रिंग ले लो, फिर उसके अंदर आप बोल दो रोल नंबर इज एक्स. राइट, फिर क्या है, नेम इज एन, फिर क्या है, मार्क्स आर एम. अब देखो, ना तो प्लस की झंझट है,
ना टाइप कास्टिंग करने की जरूरत है तो ये प्लस यूज ही नहीं करेंगे। यहाँ पे जैसे कॉमा कॉमा करके लिखना पड़ रहा है उसकी भी जरूरत नहीं है, एक स्ट्रिंग में पूरा काम हो जाएगा एक स्ट्रिंग में। ऑलराइट, एंड नाउ इफ आई रन दिस, यू विल ऑब्जर्व दैट वी आर गेटिंग द आउटपुट एज एक्सपेक्टेड। ओके, so these are the various ways to print something in Python, and the important part here is that there are two, the fifth way that we know or we learned, which is using a formatted string, usme do cheeze karni hoti hai, jahan jahan pe bhi variables hai, ya actually variables ya expression, iske andar kuch bhi ho sakta hai, matlab main yahan pe agar aise bolunga addition of 2 and 3 is, और फिर इसके अंदर में लिख देता हूं ना 2 + 3, एंड इफ आई रन दिस इट इज गोइंग टू गिव मी एडिशन ऑफ 2 and 3 is 5। तो ये जो ब्रैकेट्स होते हैं ना इसके अंदर एक्सप्रेशन लिखा जाता है। ऑफ कोर्स अगर आपने नाम दिया सिर्फ m तो इट विल एज्यूम इट टू बी अ वेरिएबल। तो यहां पे ही देखो, अगर मुझे एडिशन दिखाना है m x और m का, क्योंकि n तो मैं नहीं ले सकता एडिशन के लिए, वो तो नाम है। सो इफ आई से x प्लस m एंड इफ आई रन दिस, वो दोनों का नंबर का एडिशन करके 92.5 दिखा रहा है हमको। सो इट इज गोइंग टू इवेल्युएट दिस एज वेल। सो वॉट एवर यू राइट इन अ कर्ली ब्रैकेट, वॉट एवर यू राइट इन अ कर्ली ब्रैकेट इज सपोज टू बी एन एक्सप्रेशन। इट कैन बी अ वेरिएबल, इट कैन बी एनी लॉजिकल स्टेटमेंट दैट यू हैव रिटन विच गिव्स अ रिजल्ट। Okay, so this is something that you have to remember. All right, so this is what I wanted to explain you about the print part of it. Okay, so abhi isko main comment kar deta hu aur isko thoda hata deta hu. And now what we want to discuss is, we want to discuss about decision making. All right, so what is decision making? Decision making basically stands for, whenever you develop an application, in that application you have to write a code where you make certain decisions. Matlab number positive hai ya negative hai uske upar aapko kuch action lena hai, theek hai, ya fir username aur password match ho raha hai to kuch karna hai, match nahi ho raha hai to kuch error message dikhana hai. Are you getting this? So these kind of things are done with the help of decision making statements. ओके, सो डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट जो होते हैं तो उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट पॉपुलर हम लोग करते हैं इफ, और दूसरा होता है इफ एल्स। ओके, दिस इज समथिंग यू विल फाइंड इन ऑल द प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, आई मीन ऑल द हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस और जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। ऑलराइट, तो पाइथन में भी इफ स्टेटमेंट दिया गया है। बहुत बार लोग इफ लूप ऐसा बोलते हैं, एक्सक्यूज मी, बट इट इज एसेंशियली अ स्टेटमेंट। ऑलराइट, तो चलो एक काम करते हैं, पहले तो एक मैसेज प्रिंट करते हैं कि चलो हमारा प्रोग्राम है डिसीजन मेकिंग वाला। ऑलराइट, अब क्या करना है, अब पहली बात तो हमको यूजर से एक इनपुट लेना है। ऑलराइट, आई वांट टू गेट सम इनपुट फ्रॉम द यूजर। Obviously, I need not explain you this, what I'm trying to do here. So I'm going to say here, please enter a number. Fine. So I don't have to explain you here what I'm trying to do. I'm just saying, please enter a number using the input. This will be giving me a string, and I'm converting this string into an integer because I know कि ये जो user से मैं read कर रहा हूँ ये number है. So I'm going to convert that into a number. So where I say x is equal to int, input, please enter a number. All right, now what we essentially want to do in this program is we want to print if the number is positive. Okay, so the reason why we are writing this is we want to print if the number is positive. Ab uske liye main kaise code likhta hu, I use the if statement. So I say if x is greater than, and of course you can say 0, I'll say -1 because 0 of course it's debatable, but fine,
I'll consider zero to be positive. Anything above and equal to zero is positive. ठीक है? तो यहाँ पे मैं क्या बोलता हूँ? If x is greater than minus one, अब if में हमेशा कैसा होता है ना? If का syntax कैसे होता है? If something, then do something. ऐसा होता है. तो Python में how you do it is you say if x is greater than minus one colon. इसका मतलब है then. You can assume it to be a then as of now. So now you are going to provide कि okay चलो मतलब क्या? If this condition is true, then what you should do? Okay. Now observe what will happen when I hit enter. I am going to hit enter and see the cursor position. Did you observe something? Did you see that it went to the next line, but it actually gave a tab. It inserted some spaces here, and it has put the cursor at this position. So ऐसे क्यों? All right. So let me just say here print. I'll say your number is positive. All right. ठीक है. अपना पहली बार तो मैं इसको रन करके दिखाता हूँ आपको. And then we'll talk about the specific things. I'll give your number as 10, and it is saying number is positive. And again I'll run it. And I'll give the number as minus 9. It will not print me anything. Which is fine, क्योंकि मैंने सिर्फ पॉजिटिव का ही केस हैंडल किया है यहाँ पे. Alright, now when I'm talking about this decision making, यहाँ पे you'll observe कि कोलन के बाद इसने यहाँ पे ये लेके आया. Now let me give a simple explanation here. Whenever you are doing coding in any programming language like C, C sharp, Java, okay, the code is written in this way. If condition, then opening bracket and closing bracket. So there is always a begin and end. और इसके अंदर आप statements लिखते हो. The brackets are not compulsory if there is one statement inside your if, but if you have got more than one statement inside your if, then brackets are compulsory. Okay. अब Python में क्या है ना? Python में brackets नहीं होते. There is no begin and end in Python. All right. There is no begin and end in Python. And hence, अगर उसको समझना है कि ये if के अंदर का कोड क्या है, तो आप उसको यहाँ पे नहीं लिख सकते. Okay, if you remember, I have told you that every new statement starts on the first column in a new line. First column से शुरू होता है, लेकिन ये यहाँ पे रहता है, because this is not a separate statement on the first column. This is part of the if. इसका मतलब मैं यहाँ पे और एक कुछ लिख देता हूँ. Let's say if whatever, yeah, I'll say leaving from if condition. कि मैं if condition के बाहर आ रहा हूँ. Okay, so now आपको क्या लगता है? If x is greater than minus one, ये दोनों भी print होंगे या एक ही print होगा? तो remember ये दोनों print होने वाले हैं. Okay, and why this is the case? This is the case because Python works on the basis of the indentation. Indentation मतलब आपने जितनी जगह छोड़ी है उसके ऊपर वो assume करता है कि ये दो statements if का part है. अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ ना print statement, something like this, print by, अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऐसे, तो Python will not assume this print to be part of the if. If के अंदर it will assume only two statements. This one and this one, and this is a separate one. Okay, इसका एक analogy देता हूँ मैं आपको. Simple सी बात है. If you want to create a list of the tasks that you have to perform, तो हम लोग कैसे करते हैं? Work. And work में let's say send email to client. ये एक काम है. ठीक है? Then conduct meeting. ये दूसरा काम है. ठीक है? और फिर create रिपोर्ट, ये तीसरा काम. ये मैंने यहाँ पे लिख दिया. ओके गुड. फिर उसके बाद पर्सनल. ओके अब पर्सनल में व्हाट आई कैन डू इज यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिचार्ज मोबाइल, वॉच मूवी, सॉफ्टवेयर, लेट्स से इश्यूज. नाउ यू लुक एट दिस एंड टेल मी, आर यू एबल टू आइडेंटिफाई कि वर्क रिलेटेड टास्क कौन से हैं और पर्सनल रिलेटेड टास्क कौन से हैं?
कैन यू आइडेंटिफाई? यस, बिकॉज आई हैव रिटन इट इन दिस वे. ऑलराइट, और इसी को अगर मैं ऐसे कर देता हूं, ऐसे यहां पे, सॉरी, इसको मैं उठा के यहां से यहां लेके आता हूं, ठीक है, और फिर इसको भी उठा के मैं एक ही लाइन में लिख देता हूं. अब आपको पता चलेगा वर्क कौन सा है, पर्सनल कौन सा है? नहीं, क्योंकि आप बोलोगे हाँ वर्क से क्या क्या शुरू होता है, सेंड ईमेल, कंडक्ट, क्रिएट, पर्सनल, रिचार्ज, ये सब वर्क के अंडर है. अरे नहीं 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 ऐसा नहीं चाहिए था आपको. आर यू गेटिंग दिस? द सेम वे पाइथन वर्क्स. इफ यू हैव टू राइट मोर देन वन स्टेटमेंट्स और एनीथिंग दैट इज पार्ट ऑफ अ इफ, इट विल ऑलवेज बी रिटन विद द हेल्प ऑफ अ टैब. ओके, नाउ लेट मी एक्सप्लेन यू व्हाट इज हैपनिंग हियर. आई वांट टू से रन and I say okay. So enter a number. I give a number here as 10. Now output क्या आया? Number is positive. मतलब ये line execute हुआ? Yes, हुआ. उसके बाद क्या आया? Leaving from if condition. मतलब मैं if condition के बाहर जा रहा हूँ अभी. ये भी आया? आया. And then by, जो कि एक last statement था. Okay? Now if I run this and give the number here as -9 and hit enter. Now you observe क्या हो रहा है? Now it is only showing me by. Why? Because it did not go inside this if. If के अंदर नहीं गया, मतलब if के अंदर नहीं गया, इसका मतलब यह है कि जो condition था if का, that became false. Okay? So if it becomes false, if it will not go inside the if. Inside the if मतलब ये जो code लिखा है यहाँ पे वो नहीं जाएगा. ओके, तो फिर ये कैसे प्रिंट कर दिया उसने? बिकॉज दिस इज नॉट पार्ट ऑफ इफ. आप एक पोजीशन देखो ना, एंड दैट इज द रीजन वेन एवर यू राइट अ पाइथन कोड यू विल नेवर राइट अ अगली लुकिंग. ओके, देयर वाज सम कनेक्शन इश्यू. सो आई एम अगेन गोइंग टू शेयर माय स्क्रीन. या so can you guys just confirm that I am audible and you are able to see the screen? Yes, sir. Okay, thank you. So yahan pe what I was trying to tell is that if you look at this, the code will always be looking very nice and neat. All right, now let me tell you one more thing. It's not necessary that you should be having here the print statements. ऐसा जरूरी नहीं कि यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट्स ही हो. इमेजिन दिस, आई डिक्लेयर अ वेरिएबल हियर, लेट्स से आई इज इक्वल टू 10 और उसके बाद मैं बोलता हूँ प्रिंट आई. ऑलराइट, इफ आई डू दिस देन व्हाट डू यू थिंक विल हैपन इफ एक्स, इफ आई एंटर अ नंबर विच इज अ पॉजिटिव नंबर, विल दिस थिंग ऑल्सो गेट एग्जीक्यूटेड? यस इट विल, ऑब्वियसली. वाई? Because anything that you have written here with the help of a tab belongs to this if. वो if के अंदर है. Simple सी चीज़ है. ये जो है ना, ये actually यहाँ पे नहीं होना चाहिए. Sorry. ये जो है ना, ये यहाँ पे नहीं होना चाहिए. देखो. ऐसा रहा. और मैं इसको run करूँगा. तो it will give me an error. Expected and indented block. कि यहाँ पे indentation चाहिए. इसका मतलब क्या हो गया? कि यहाँ पे मुझे एक tab दे दो ना. Now if I run this and if we enter the number 5 which is positive, then it is going to say number is positive, leaving from if condition and 10. And then finally it is saying bye. Okay. अब इसमें एक चीज भी है by the way, कि at least tab चाहिए, at least. इसका मतलब ये हुआ कि मैं इसको select करके थोड़ा आगे लेके जाता हूं ना ऐसे और फिर रन करता हूं तो भी इट इज गोइंग टू वर्क. ओके, बिकॉज इसको एक टैब चाहिए, एटलीस्ट टैब चाहिए. उसके आगे आप लेके जाते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट पीपल विल नेवर राइट दैट कोड दैट वे बिकॉज इट इज वेरी हार्ड टू मेंटेन दिस कोड. तो पीपल विल ऑलवेज कीप इट एट वन टैब, सिंगल टैब पे लिखते लोग. अदरवाइज इट विल स्टार्ट लुकिंग अगली एंड वेरी डिफिकल्ट फॉर रीडेबिलिटी. रीडेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से it will be a very challenging thing for everyone to understand what code you are writing. All right, so this is what we add here, that
if a condition becomes true, then you go inside it and execute everything. Okay, and this is an important difference between a language like C, C++, Java, C Sharp and a language like Python. यहाँ पे begin and end होते हैं. Okay, so what are this? These act as begin and end in languages like C, C++, Java, C Sharp, etc. Okay. But in Python, there is no begin and end. Rather, मैं ऐसे नहीं बोलूंगा begin and end नहीं है, begin और end होते हैं, but it does that with the help of the indentation. So I'll say, but in Python there is no special bracket for begin and end. Okay, special bracket नहीं होता begin and end के लिए. तो begin and end कैसे assume करता है? Begin and end is achieved using indentation. और indentation का मतलब क्या होता है? जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था कि work है, तो उसके अंदर की जो चीजें हैं एक टैब देके लिख दो, it will be very clear. Personal है, उसकी चीजें यहाँ पे एक टैब लेके लिख लो. और get this. So same thing we have observed here that when we wrote this if x greater than minus 1 colon करके उसके बाद उसका जो भी कोड था, so this is going to act as a begin and end. वो automatically जितने भी statements आप यहाँ पे होंगे वो आ जाएंगे. Okay. तो इसका मतलब क्या होगा कि गलती से आपने let's say ऐसे लिख दिया state it print को यहाँ पे ना लिखते हो यहाँ पे लिख दिया. Now let's try to see what happens. And if I give a number as 10, it is obviously going to give me all the output that number is positive, leaving from if condition 10 and by. ये तो दे दिया इसने. Fine. लेकिन अभी मैं run करता हूँ और number दे देता हूँ यहाँ पे negative. So when I give a negative number, it means that the condition will not be true. तो मैं यहाँ पे बोल देता हूँ minus 5. And now when I say this minus 5, do you see कि इसने print नहीं किया by जो पहले कर रहा था वो. Okay, यहाँ पे मैंने negative number दिया था. तो मुझे बाय प्रिंट कर रहा था ना, अभी उसने क्यों नहीं किया? Why it didn't print it? Okay, so it didn't print it because you look at this indentation. This is pretty important. Okay, so what to understand here is if we compare this with what I just explained to you here, then you probably will get the idea. That the spaces that you have here, they matter a lot. यहाँ पे जो space है ना, this is a tab, this is again another tab, this is another tab, and this is another tab. लेकिन फिर उसके बाद यहाँ पे tab नहीं है. So if we consider this to be the first column, तो ये tabs है सब. यहाँ पे tab नहीं है, तो इसके हिसाब से फिर वो इसको कंसीडर करता है कि दिस ऑल आर पार्ट ऑफ द इफ, दिस इज नॉट पार्ट ऑफ द इफ. सो दिस हैपेंस टू बी द बिगिन, दिस हैपेंस टू बी द एंड. दिस इज हाउ पाइथन अज्यूम्स इट. ओके, नाउ व्हेन आई स्टार्टेड विद पाइथन एट दैट टाइम आई फेल्ट क्या रहे ऐसा कैसा, ये कितना अच्छा रहता था, ब्रैकेट्स दे दी तो कोई टेंशन नहीं. बट बिलीव मी, वन ऑफ द रीजंस द ऑथर डिजाइन द लैंग्वेज दिस वे वॉज ही वॉन्टेड टू हैव रीडेबिलिटी. हिज वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव वॉज इट शुड बी वेरी क्लीन, इट शुड बी वेरी इजी टू read. Okay, and hence such kind of things exist in Python as a language. All right, so this was just an introduction to the decision making. Today I'm not going to continue with the else part of it because I want to keep both the batches in parallel. To kal jitna hua tha wo dusri batch mein utna hi main aaj le lunga. Fine, so I hope this is clear to all of you. All right, so I'm going to stop the recording first of all.